नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं 10 तरीके जो फटाफट हिचकी रोकने में आपको काम आएंगे। लेकिन उससे पहले बता दूं कि दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए लाल बटन को दबाकर, क्योंकि हम लोग ऐसी आपको महत्वपूर्ण जानकारी के वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों कई बार जल्दबाजी में खाना खाने, बिना रुके पानी पीने, यदि जैसी कुछ चीज़ों की वजह से हिचकी शुरू हो जाती है, फिर यह देर तक परेशान करती रहती है। लेकिन कुछ तरीके से इसे तुरंत रोका जा सकता है। कहते हैं कि हिचके आए तो समझ लीजिए आपको कोई याद कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अचानक से मौसम बदलने, गर्म के बाद कुछ ठंडा खा लेने, सिगरेट पीने और यहाँ तक कि ज़्यादा चिंता करने की वजह से भी हिचके आनी शुरू हो जाती है। जब हिचके आने लगती है तो कुछ देर तक परेशान भी करती है। आमतौर पर माना जाता है कि हिचके आए तो कुछ पल के लिए सांसें थाम लेनी चाहिए या फिर पानी पीना चाहिए। लेकिन डॉक्टर्स का कहना है कि हिचके आने पर अगर कान रगड़ा जाए तो यह तब भी रुक जाती है। लेकिन दोस्तों एक शोध के मुताबिक अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट से पता चला है कि गर्भ में 2 महीने का भ्रूण जब तक उसकी सांस लेने की प्रक्रिया शुरू नहीं हो जाती तब तक हिचकी लेता रहता है। तो दोस्तों अभी बताते हैं कुछ 10 उपाय जिससे कि आपकी हिचकी तुरंत जा सकती है। तो दोस्तों पहला उपाय है 1 गिलास ठंडा पानी पिए। ऐसा माना जाता है कि हिचके आने पर तुरंत ठंडा पानी पिया जाए तो यह रुक जाती है। कुछ लोगों का कहना है कि पानी पीते समय अपनी नाक भी बंद करनी चाहिए, वही गिलास को घुमाकर दूसरे छोर से पानी पीना भी बेहतर होता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं दूसरे उपाय की तरफ। तो दूसरा उपाय है कुछ पल के लिए रोके सांस। जानकारों का कहना है कि जब हिचकी आती है तो अपनी सांसों को कुछ पल के लिए रोक लेना चाहिए। यह बहुत ही पुराना नुस्खा है और इसे हिचकी रोकने में भी मदद खूब मिलती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है 1 चम्मच शहद। तो दोस्तों एक थ्योरी कहती है कि हिचकी आने पर 1 चम्मच शहद का खाना फायदेमंद रहता है। अचानक से शरीर को मिलने वाली शहद की मिठास नर्व्स को संतुलित करती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है उंगलियों को मुंह में डालें। यह तरीका हो सकता है कि आपको पसंद न आए, लेकिन अगर बहुत ही ध्यान से अपनी उंगली को मुंह में लेने जाने से ही भी हिचकी रोकने में मदद मिलती है। ध्यान रखें कि जल्दबाजी में ऐसा करने से आपको खांसी आ सकती है, इसलिए यह प्रक्रिया ध्यान से करें और उंगली को मुंह में वहां तक ले जाए जब तक कि मुंह अपने आप ही हल्का सा बंद न हो जाए। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है अपने घुटनों को छाती तक लाए। जैसे कि हिचके आए तो आप तुरंत बैठ जाए और अपने घुटनों को सीने से तक लगाए, क्योंकि इससे फेफड़ों पर दबाव पड़ता है और मांसपेशियों की सिकुड़न भी दूर होती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है 1 चम्मच पीनट बटर खाए। बताया जाता है कि पीनट बटर खाने से हिचकी दूर हो जाती है। जब यह आपके दांत और जीभ से होते हुए खाने की नली में उतरता है तो इससे सांस लेने की क्रिया भी प्रभावित होती है और यह हिचकी रोकती है। तो चलिए अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है गर्दन पर आइस बैग रखें। तो दोस्तों हिचके आने पर गर्दन पर आइस बैग या ठंडे पानी को भिगा के कपड़ा रखने से भी मदद मिलता है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है अचानक से ध्यान भटकाना। तो दोस्तों जानकारों का कहना है कि जब हिचके आए तो उसी समय आपको हैरान कर देने वाली बताए तो इससे भी हिचकी रोकने में मदद मिलती है। दरअसल ध्यान भटकाने में भी हिचकी रुक जाती है। तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं अगले उपाय की तरफ। तो अगला उपाय है पेपर बैग में सांस ले। दोस्तों पेपर बैग में 10 बार सांस अंदर लेने छोड़ने से भी हिचकी रुक जाती है। इससे खून में कार्बन डाइऑक्साइड लेवल थोड़ा बढ़ जाता है और नर्व को रिलैक्स करता है। इससे भी हिचकी रुकने में मदद मिलती है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं आखिरी उपाय की तरफ। तो आखिरी उपाय है नींबू चबाना। दोस्तों अगर अल्कोहल पीने की वजह से हिचकी आ रही है तो नींबू चबाकर भी हिचकी रोक सकते हैं। नींबू का 1/4 टुकड़ा काटकर मुंह में डालें, फौरन हिचकी में आराम आ जाएगा। तो दोस्तों कैसे लगे उपाय हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। और दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और दोस्तों अभी तक इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि हम लोग ऐसी नई नई वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं।